धामरार दृश्य आपण लगातार आमको देखे आसुछंती गत रातिर दृश्य आपण देखाउतले तापर सकाळर दृश्य मध्ये देखाउतले जदि आमे दुईटी दृश्य को जदि आमे कंपैरिजन करबा ताले अनेक प्रभाव परिलक्षित होईची अम्फान रो प्रभाव विराटकाय पड़िची धामरा उपरे वर्तमान स्थिति कोन देखुछंती वर्तमान प्रियंका देखंतु गोटे होची बड़ चिंतार कारण होची जे जो अम्फान धामरा छुईबा पूर्वर बा धामरा देकी समुद्र मध्य दे गति करिया पूर्वर यथेष्ट पूर्वर तार प्रभाव देखा मिली एवं सेटा ही बड़ चिंतार कारण कारण आपन जानिथिबे 1999 महाबात्यारे सबुठु बेसी क्षयक्षति जो होता तार कारण थिला जे बात्या पूर्वर बा बात्या लैंडफॉल करिवार बहु पूर्वर एवं बात्या लैंडफॉल करिवार बहु पर पर्यंत तार प्रभाव लागि रहितला एवं मु कैमरा पर्सन को कहिबि सेटिके आपनको धामरार चित्र देखैबे एवं धामरार चित्र आपन देखि परथिबे जे अम्फान लैंडफॉल करिवार यथेष्ट पूर्वर एभली प्रभाव आप देखा पाऊँ एवं बर्तमान देखा गले 80 ରୁ 85 किलोमीटर प्रति घंटा पवन बहुची एवं बेले बेले जोटा कहूँ गोटे झुंक आसूची पवन तार बेग प्राय 100 ରୁ 120 किलोमीटर प्रति घंटा रोचे एवं ये प्रक्रिया प्राय राति 1टाए चली राति 1टाए दीर्घ प्राय हो 6 घंटा 7 घंटा पर्यंत यही वर्षा पवन ये चलला तेणु जमती आम या तुलना करूँ जे 1999 सुपर साइक्लोन बेसी अधिक क्षति होता कहीं तार लैंडफॉल बात्या लैंडफॉल करिवार बहु पूर्वर एवं बहु पर पर्यंत तार प्रभाव रही ठीक सेमती अम्फान कथा जो देखा अम्फान लैंडफॉल करिवार बहु पूर्वर तार प्रभाव देखा मिली किंतु गत वर्ष फनी कथा जदि कहबा फनी बात्या लैंडफॉल करिवार जस्ट घंटाए पूर्वर एवं घंटाए पर पर्यंत तार प्रभाव देखा मिलता तेणु फनी रे जो क्षयक्षति होता जब धामरा कथा आम कहबा ताठू अधिक क्षयक्षतिर आशंका करा जाउची कारण दीर्घ 6-7 घंटा है यही पवन चली बात्या भली परिस्थिति सृष्टि होती वर्षा व्यापक परिमाण में होची एवं जेते जेते पाखी आसीबो धामरा निकटवर्ती हम अम्फान सेते सेते पवन गति बढ़िबो एवं वर्षार परिमाण बढ़िबो तेणु निश्चित भाव में गोटे चिंतार विषय जे बहु समय धरी एमती पवन चली वर्षा चली जेते जेते पाखी आसीबो अम्फान पाखी आसीबो धामरा पाखी आसीबो तार प्रभाव यथेष्ट अधिक रहिबो ता फल क्षयक्षतिर आशंका रही किंतु एथिपई प्रशासनिक प्रस्तुति जोरदार कराई ओड्राफ दुईटी टीम नियोजित अच्छा ओड्राफ दुईटी टीम अच्छा एनडीआरएफ दुईटी टीम नियोजित अच्छा मेराइन पुलिस अच्छा पुलिस विभाग पुलिस कर्मचारी माने अन्य पुलिस कर्मचारी माने अच्छा से गतकाली राति ही निरापद स्थान को लोक मानक नहीं आछंती पाखापाखि 10,000 लोक ये स्थानांतरित करा जायछि एवं बात्या जिते थमिजिब अम्फान प्रभाव कमिब तापर जो आम धामरार आभ्यंतरीण अंचल को जीवा को सक्षम हबू से ही जना पड़ो प्रकृत क्षयक्षति केते लोक मैंने केते दूर प्रभावित होती उद्धार कार्य रिलीफ काम केमती सब आरंभ हो कथा जानी हेब किंतु वर्तमान आप देखुथिबे कैमेरा माध्यम जे अम्फान प्रभाव केते रही जो पवन केते जोरे होची धामरारे पवन गति केते रही वर्षा को भली होची तेणु आकु देखिले गोटे आशंका प्रकाश पाउची जे अम्फान प्रभाव यथेष्ट अधिक धामरारे देखा मिलिबो निहाती भाबे दीपक वर्तमान आपण जो दृश्य हमको देखाउचंती ए दृश्य द्वारा हम जानि पारुचु जे केते जोर से पवन बहुची ता सहित वर्षार परिमाण मध्य अधिक रही गोटे कथा हम एडी दीपक कहबा जे जेतिके आकलन करा जायतिला हुए तो धामरारे ताठारु यथेष्ट प्रभाव परिलक्षित होईची जाकि आपण मध्य पूर्व दृश्य देखाउतले ता सहित वर्तमान दृश्य मध्य हम देखि पारुचु पवनर बेग धीरे धीरे बढ़िबारे लागिची आगो को मध्य कहबा आहुरी मध्य बढ़िबो पवनर बेग हाँ निश्चित भाव में प्रियंका गोटे स्वाभाविक प्रक्रिया निश्चित जो अम्फान बर्तमान पारादीप पाखर रही से धामरार ये अवस्था रही जो धीरे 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 से धामरा देकी समुद्र भितर देकी सुंदरबन आड़ को गति कर जिते धामरार निकटवर्ती हम तार प्रभाव से बढ़ो एवं जो पवन गति आप देखुं जदि 100 ରୁ 120 किलोमीटर प्रति घंटा रोचे जो अम्फान धामरा निकटवर्ती पूरा हो निश्चित भाव में आम कह 150 किलोमीटर बा 160 किलोमीटर प्रति घंटा पवन बहिबारे एवं वर्षार परिमाण बढ़िबो जेहेतु वर्षा बहु पूर्व होची प्राय 6-7 घंटा धरी है धामरारे वर्षा आरंभ हो जाए व्यापक परिमाण में वर्षा होची एवं पवन 6-7 घंटा है होची तेणु आ प्रभाव में निश्चित भाव में जो विद्युत खुंटी गुड़िक रही बड़ बड़ गछ गुड़िक रही एमाने प्रभावित होती जिते अम्फान प्रभाव सर्वाधिक धामरा निकट में जो धरतु 150 ରୁ 160 किलोमीटर बेगर जदि पवन बहुची अम्फान जो धामरा निकट दे पास करुच्ची से निश्चित भाव में जो
आगुरी जो बतुरिकी रही आम कह माटी पूरा बतुरिकी रही पवन दोहल गछ गुड़ी और खुंटी गुड़ी पवन बर्तमान दोहल से खुंटी गुड़ी उपुड़ी पारे से गछ गुड़ी उपुड़ी पारे तेणु यही भाव में गोटे किसी बड़ क्षयक्षतिर आशंका करा अम्फान जिते धीरे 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 धामरा निकटवर्ती हम से जना पड़ो प्रकृति में प्रभाव केते रहुची पवन बेग केते रहुची एवं क्षयक्षति केते परिमाण रहुची तेणु अपेक्षा करिया पड़ो अपराह्न 2टा बा 3टा पर्यंत जे धामरा रे ये अम्फान प्रभाव कौन रहुची किंतु जदि वर्तमान परिस्थिति आम देखा निश्चित भाव में गोटे आशंका रहुची जे अम्फान जेते निकटतर हम धामरार तार प्रभाव सेते अधिक जना अनुभूत हेबो जदि आम कहिबा भद्रक जिले में बोधहुए सर्वाधिक प्रभाव एवं धामरा रे ही देखा मिलूँ निहाती भावे दीपक आपण धामरार दृश्य आमको देखाउछंतु लगातार देखाउछंती किभଳି भावे धामरा रे प्रभाव पड़ी अम्फान एवं से दृश्य मध्य आम देखि आकलन करि परिबा जे क्षयक्षति मध्य होई पारे कारण गछ धोली जाउछि एवं पवनर बेग जेतु बढ़ी लागिछि प्रति घंटा जे आपण कहउतले जे 100 रु अधिक किलोमीटर रे पवन बहुछि ता सहित आगो जेतेबेले स्थलपाग छुइबा पाख समय आसीजिब अम्फान धामरा रे आहुरी मध्य प्रभाव अधिक रहइबो।